तो ये अपनी प्यारी RC 100, तो कल इसकी वॉशिंग हम लोगों ने कर ली थी। तो आपने बाकी वीडियोज़ में देखा होगा, इसमें थोड़ा साउंड आ रहा था इधर से, मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा था कि कहाँ से साउंड आ रहा है। तो अभी हम लोगों ने क्या किया ना, कल इसका बॉटम ब्रैकेट जो है चेंज किया है। तो ये पहले जो मैंने डाला था वो थोड़ा शॉर्ट साइज़ का मैंने डाल दिया था, मेरे को उतना नॉलेज नहीं था। तो अभी फिर मैंने एक्यूरेट साइज़ का डाला, तो अभी एकदम फिट हो गया है परफेक्टली। तो अभी कोई भी नॉइज़ नहीं आ रही है, अभी चलाने में मज़ा आ रहा है और स्पीड भी काफ़ी जल्दी पकड़ ले रही है। सब चाय अपनी जो है आ गई है गर्मा गर्म। He was there. He picked me up. Brakes or just front brake? They both brakes. So because these are disc brakes, you can even work with this finger. Doesn't matter, no effort. My case, I have to put brakes with all my life. I think this is caliper, right? तो भाई अभी हम लोग जो है एक गांव के अंदर आ चुके हैं। तो गांव को क्रॉस करने के बाद जो है श्री नारायण स्वामी बेटा जो है आएगा। तो अभी करीबन यहाँ से 3 किलोमीटर दूर ही बचा है वैसे तो।